हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज मेरे पास एक एलईडी टीवी ठीक होने के लिए आया हुआ है। इसमें कंपनी शायद आपको साफ-साफ दिख रही होगी, बट वो कंपनी नहीं है, ये कॉपी है। इसमें जो भी है वो सब चाइना मेड ही है। बस एक कंपनी की ब्रांडिंग करके इसको महँगे दाम में बेचा गया। बाकी चलिए फॉल्ट की तरफ हम बातें करते हैं। तो इसमें ग्राफिक्स आ रहे हैं बट बैकलाइट नहीं चल रही। बैकलाइट की जब समस्या होती है तो इसको हम चेक कैसे करें? क्योंकि काफ़ी बार इन्वर्टर सेक्शन का भी फॉल्ट हो जाता है, काफ़ी इसमें स्ट्रिप बैकलाइट का भी प्रॉब्लम हो जाता है। तो ये कन्फर्म करने के लिए हमें चेक कैसे करना है? देखिए, बहुत ही छोटी वीडियो है, ज़्यादा लंबी नहीं बना रहा हूँ, सिर्फ़ ये चीज़ें बताने के लिए। काफ़ी लोग पूछते हैं कि कन्फर्म कैसे करें? तो चलिए, अब देखिए यहाँ पर आपको मल्टीमीटर को डीसी रेंज पे रखना है और मल्टीमीटर की जो ब्लैक प्रोब है, उसको आपने ग्राउंड कर लेना है, बॉडी में कहीं भी मेटल पे टच कर लेना है और यहाँ पर आपको चेक करना है। सबसे पहले आप देखें इसमें वोल्टेज कितनी आ रही है, 11-12 वोल्टेज इसमें समथिंग बनेगी। पहले इसको मैं प्रॉपर ग्राउंड करते रहूँ मल्टीमीटर की प्रोब। अब मल्टीमीटर की जो रेड प्रोब है उसको हमने बैकलाइट पे, जहाँ पे बैकलाइट के लिए कनेक्टर लगा हुआ है, उस पे चेक करना है वोल्टेज को। टीवी को सबसे पहले आप ऑफ कर लीजिएगा, यानी कि मतलब इसको स्टैंड बाय पे रखिएगा। इसके बाद पहले आपको वोल्टेज चेक करनी है। यहाँ पर देखिए वोल्टेज इसमें कितनी बन रही है, 1187 वोल्ट, यानी कि 12 समथिंग इसमें बनती है। अब स्टैंड बाय से आप रिलीज करेंगे तो मल्टीमीटर पे आप देखिएगा वोल्टेज एकाएक बढ़ी, यानी कि 74-75 वोल्ट तक समथिंग गई और उसके बाद ये लास्ट में जाके वही 11-12 पे स्टक हो जाएगी। यानी कि जब आप टीवी को स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं, तो वोल्टेज आपको, अगर वो एकाएक बढ़ने के बाद फिर घट जाती है, तो समझ लीजिएगा कि यहाँ पर ये टीवी के अंदर जो इन्वर्टर सेक्शन है, उसमें कोई भी खराबी नहीं है। खराबी इसमें किसमें है? इसमें जो बैकलाइट की स्ट्रिप है, उनमें कोई न कोई एलईडी खराब हो गई है। या तो आप स्ट्रिप को चेंज कर लो, या तो वो एलईडी जो खराब है, उसको रिप्लेस कर लो या रिपेयर कर लो। मैंने वीडियो बनाई है एक बारी पहले, उसको जाके आप देख सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ़ फ़ॉल्ट के बारे में था। अच्छा, बैकलाइट स्ट्रिप में कौन-सी एलईडी खराब है, उसको चेक करने का भी चलिए तरीका बताया। सबसे पहले इसको ओपन करता हूँ, काफ़ी टाइम इसको लग जाता है सेफली ओपन करना। ओपन कर लिए स्क्रीन को सही तरीके से। अब यहाँ पर 2 स्ट्रिप लगी हुई हैं, स्ट्रिप में खराबी कहाँ से है उसको चेक करने के लिए अब एलईडी स्ट्रिप के जो कनेक्शन है वो मैंने टीवी के अंदर मदरबोर्ड से हटा दिए हैं। अब यहाँ पर हमने डीसी पावर सप्लाई में 3 वोल्ट सेट करी है। देखिए, कोई-कोई स्ट्रिप में ज़्यादा वोल्ट की भी एलईडी होती है, इसमें 3 वोल्ट की होती है, तो 3 वोल्ट देके हमने चेक करना है। देखिए, अलग से हम डीसी सप्लाई से 3 वोल्ट दे रहे हैं। अगर आपके उसमें एलईडी ज़्यादा वोल्ट की है, तो ज़्यादा वोल्ट देके इसको चेक कीजिएगा। वैसे टेस्टर आता है, टेस्टर से भी आप कर सकते हैं। देखिए, 3 वोल्ट हर एलईडी में हमने चेक करना है, 3-3 वोल्ट देके। ये देखिए 2, ये सही है। एक सीरियल वाइज़ चेक करेंगे, ये भी सही है। जो खराब होगी वो नहीं जलेगी, जैसे यहाँ पर ये नहीं जल रही है, तो ये खराब है। इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं। अगर आपको रिप्लेस करने का एक प्रॉपर आइडिया है, तो उसको आप रिप्लेस कर सकते हैं। मैंने बताया वैसे वीडियो में, जाके एक हमारी अलग से वीडियो देखिएगा। यहाँ पे मैं स्ट्रिप ही चेंज करूँगा, क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है ना, रिपेयर किया हुआ सक्सेस नहीं होता, तो रिप्लेस ही पूरी स्ट्रिप ही कर दीजिएगा, बेटर होगा। अब यहाँ पर होता क्या है कि भाई 2 स्ट्रिप लगी हुई है, 2 स्ट्रिप क्या होती है ना, सीरीज़ में होती है। और सीरीज़ में होने की वजह से क्या होता है ना, अगर एक एलईडी भी किसी भी स्ट्रिप की खराब हो जाए तो सीरीज़ टूट जाती है, जिसकी वजह से ये दोनों की दोनों बंद हो जाती है। अब यहाँ पर अगर आपको चेंज करना है तो दोनों को चेंज कर दीजिएगा। कभी-कभी क्या होता है ना, एक स्ट्रिप की ब्राइटनेस थोड़ा-सा अलग होती है, एक स्ट्रिप में कलर का अलग होता है, थोड़ा-सा डिफरेंस 19-20 का होता है। तो कोशिश ये कीजिएगा कि स्ट्रिप को ही पूरी दोनों को ही साथ के चेंज कर लीजिएगा। अगर करनी हो तो साथ ही चेंज इसको कर लीजिएगा। मेरे पास यहाँ पर 2 है ऑलरेडी रखी हुई मैंने। अब इसको मैं इसमें रिप्लेस कर दूँगा और रिप्लेस करके इसको फिट कर दिया। हालाँकि ये पार्ट सूट नहीं हो पाए किसी कारणवश। और भी चीज़ें जो बैकलाइट सेक्शन में किस तरीके से हमें चेक करना है, वोल्टेज किस तरीके से चेक करना है, ये मैंने समझा दिया है। बाकी अगर इसको आपने किस तरीके से रिप्लेस करना है, टोटल एक कंप्लीट वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल पर ऑलरेडी दी है, या फिर कमेंट सेक्शन में वीडियो को पिन कर दूँगा, जाके उस वीडियो को देखकर कंप्लीट यहाँ पर सीख सकते हैं। चलिए भाई, इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। पसंद आया तो लाइक करना, नहीं आया तो मुझे बताना कि कहाँ पर कौन-सा पार्ट आपको गलत